योगी सरकार की पारदर्शी नीतियों से राज्य के किसान खुशहाल। अब तक धान खरीद 25 लाख मीट्रिक टन के पार। मोटे अनाजों की खरीद में भी तेजी। कोडिन कप सिरप पर सियासी घमासान अखिलेश यादव के आरोपी के साथ फोटो वायरल। सीएम योगी बोले एसपी से जुड़े हैं नशीले कप सिरप के तार। कोडिन सिरप मामले के आरोपियों को हाईकोर्ट से झटका। गिरफ्तारी पर रोक लगाने की अर्जी खारिज। कोर्ट ने आरोपों को गंभीर माना। मथुरा में दिखा लाल लपटों का तांडव। केमिकल फैक्ट्री में भीषण आग से मचा हड़कंप। लाखों के नुकसान की आशंका। मुश्किल से आग पर पाया काबू। दिल्ली एनसीआर में ठंड, कोहरे और जहरीली हवा की ट्रिपल मार। कई इलाकों में 400 के पार एक्यूआई। यूपी में हाईवे पर कम की गई स्पीड लिमिट। आपके मोबाइल पर तुरंत आएगी ब्रेकिंग न्यूज। स्क्रीन पर सबसे पहले दिखेगी बड़ी खबर। देश दुनिया की हर खबर एक जगह। अब आपके मोबाइल पर तुरंत फटाफट इंस्टॉल कीजिए न्यूज नेशन ऐप और रखिए खुद को अपडेट।